दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप जो बीप वाला साउंड आता है, यानी कि कभी कभी क्या होता है, अगर हम लोग किसी कंपनी का सिम कार्ड यूज करते हैं, एयरटेल का करते हैं, वोडाफोन का करते हैं या किसी भी कंपनी का करते हैं, तो एक कभी कभी मैसेज जैसा आता है अगर हम लोग किसी सर्विसेज को एक्टिवेट कर देते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कैसे इस बीप वाले प्रॉब्लम, यानी कि जो साउंड निकल के आता है बीप करके, उसको कैसे फिक्स कर सकते हैं बिना फ़ोन को रीसेट किए, बिना किसी डाटा को लॉस किए कैसे रीसेट कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का इंटरेस्टिंग वीडियो। तो दोस्तों हम लोग आज अपने सैमसंग गैलेक्सी A30 के होम स्क्रीन पे, अगर आपके फ़ोन में बीप वाला मैसेज आ रहा है तो आपके फ़ोन की प्रॉब्लम नहीं है, वो आपके जो सिम कार्ड प्रोवाइडर हैं उसकी प्रॉब्लम है, जैसे कि वोडाफोन, जियो और एयरटेल। तो मैं यहाँ वोडाफोन यूज़ कर रहा हूँ, आपको वोडाफोन यूज़ करके दिखा रहा हूँ। आप एयरटेल वाली वीडियोज़ भी देख सकते हो, एयरटेल में भी सेम प्रोसेस है, उस पर भी सेम प्रोसेस आपको करना है। जियो में ऐसा प्रॉब्लम नहीं आता है, खाली वोडाफोन और एयरटेल और आइडिया में आता है। तो वोडाफोन आइडिया के लिए तो ये प्रॉपरली वर्क कर रहा है, मैंने चेक किया, लेकिन एयरटेल पे भी वर्क करेगा ऐसा कहा जाता है। तो अभी हम लोग यहाँ पे एक मैसेज भेजेंगे, तो मैसेज में आपको जाना है और यहाँ पे टाइप करना है 144 पे आपको मैसेज करना है 144, और मैसेज में आपको लिखना है, ये मैसेज आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से कॉपी कर लीजिए और यहाँ सेंड कर दीजिए। इसका नाम है कैन फ्लैश, खाली इतना लिखना है और यहाँ पे सिंपली सेंड कर देना है। और यहाँ पे कुछ मैसेज आ रहा है, इसका कॉस्ट लगेगा, कॉस्ट चार्ज लगता है। तो ये फ्री है दोस्तों, खाली वैसे ही ये दिखा रहा है, यहाँ पे सेंड कर दीजिए सिंपली, आपका मैसेज जो है चला जाएगा। अभी वोडाफोन वाले की तरफ से रिप्लाई भी आ जाएगा, आप यहाँ देख पा रहे हैं अभी आ रहा है, ये देखिए हमारा वोडाफोन की तरफ से रिप्लाई भी आ गया, हेलो फ्लैश सर्विस हैज़ बीन डीएक्टिवेटेड ऑन योर हैंडसेट, थैंक यू। आप यहाँ देख लीजिए, ये आधे घंटे के अंदर में आपका जो ये सर्विसेज बंद हो जाएगा और जो आपका जो मैसेज वगैरह आ रहा था, बीप वाला साउंड आ रहा था, ये भी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक कर दो, अपने दोस्तों को शेयर कर दो। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो और बेल आइकन पे भी क्लिक कर देना, ताकि आपको हमारे वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पे सीधे मिलती रहे। अगर दोस्तों आपका कोई सवाल रह जाता है तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, मैं ज़रूर जवाब देने का प्रयास करूँगा। खैर दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। आप लोगों का दिन शुभ हो।